जी दोस्तों, यह रेस्ट हाउस है सारे सामने पीछे कि जिसने वास्ते असां इत्थे पर आए हैं और विजिट करने वास्ते तुसां की ये वो रेस्ट हाउस है जिसनी हालत तुम देखी सकने हो कि बिल्कुल बसीदा हो जाना पिया। ये न्यू रेस्ट हाउस है जिस पर मेरे ख्याल जितना पैसा खर्च किया और उस पैसे ना कोई फायदा नहीं होया, लेकिन इसकी आबाद नहीं कर सके और इसकी मजीद कंटिन्यू कर सके। लेकिन ये LOC ने हदूद के अंदर है, शैलिंग होनी है, मुतासर होना है, लेकिन मकामी लोगों से इसकी जरूर बनाना चाहिए सी। जिथे काम है सी उत्थे रुकी है। अज अंदर तरह तरह दी आवाज़ा अचनी पियां, पता नहीं कोई अंदर कोई दूसरी मखलूक ना हो, इस मारे अस अंदर ना जाने, कोई पता नहीं होना टाइम किस तरह ना है नहीं। लेकिन बाहर है तुसा की अस विजिट कराने इस पूरे रेस्ट हाउस ना, देखो इसकी